गरुड़ और छोटी चिड़िया। 1 मिनट की कहानी। गरुड़ आसमान में ऊंचाई पर उड़ रहा था। नीचे बैठी एक छोटी चिड़िया उसे देख रही थी। चिड़िया बोली, काश मैं भी इतनी ऊंचाई तक उड़ पाती। गरुड़ मुस्कुराया और बोला, ऊंचाई पाने के लिए बड़े पंख नहीं, बड़ा हौसला चाहिए। यह सुनकर चिड़िया रोज थोड़ा थोड़ा उड़ने की कोशिश करने लगी। शुरू में वह गिरती रही, थक जाती रही, लेकिन हार नहीं मानी। कुछ समय बाद वही छोटी चिड़िया बादलों तक पहुंच गई। गरुड़ ने देखकर कहा, दया, हौसले के आगे कोई छोटा नहीं होता। सीख, अगर इरादे मजबूत हों तो छोटी कोशिशें भी बड़ी ऊंचाई दिला सकती हैं।